हेलो दोस्तों, बहुत दिनों के बाद हम कुछ नया लाए हैं कि बाथरूम में हमने WC सीट कैसे फिटिंग करी जाती है और उसके पीछे फ्लैश टैंक हमने किस तरीके से फिटिंग करा है। और दोस्तों यूरिनल जो है, हमने यूरिनल को किस तरीके से फिटिंग करा है और इसमें हमने वॉश बेसिन को किस तरीके से फिटिंग करा है और इसमें हमने नल किस तरीके से फिटिंग करे हैं, तो ये हम आपको सब वीडियो में दिखाएंगे। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें और वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों यहाँ पर हमने ये देखिए WC सीट हमने फिटिंग कर दी है और इसको हम फ्लैश टैंक से हम फ्लैश करने वाले हैं। देखिए हमने किस तरीके से फ्लैश करा है। देखिए हमारा सीट में कितने प्रेशर से पानी आ रहा है, ताकि हमारा प्रेशर से पानी आए इसलिए हमने अच्छे से लॉन्ग बैंड को फिटिंग कर लेना है। तो वीडियो को आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों इसमें हमने जेट और हमने ये टोटी सब लगा रखी है। और दोस्तों पीछे हमने देखिए फ्लैश टैंक फिटिंग कर रखा है और यहाँ पे हमने सीट भी फिटिंग कर रखी है। और यूरिनल को हमने कैसे फिटिंग करा है और वॉश बेसिन को हमने कैसे फिटिंग करा है। तो दोस्तों हमने इसमें जो नल फिटिंग करे हैं वो कैसे फिटिंग करे हैं, ये हम आपको सब वीडियो में दिखाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने ये बेस्ट कपलिंग है जो वो हमने इसमें लगा दी है यूरिनल में, और नीचे हमने बेस्ट पाइप लगा कर जाली में डाल दिया है। तो इसको हमने देखिए इस तरीके से हमने एंगल वाल को खोल के इसमें हमने पानी चालू करा है। तो दोस्तों वीडियो में आप बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें और किस तरीके से हमने किचन के लिए नल फिटिंग करे हैं और बाथरूम में सीट यूरिनल और वॉश बेसिन कैसे फिटिंग करा है, ये हम आपको सब वीडियो में दिखाएंगे। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें और वीडियो में बने रहें।
देखो